Temple Mission salutes the martyrs with award Zindagi Ke. It's patriotic initiative by founder Dr. Anil Kashi Murarka to honor the martyrs. Mumbai Nation's safekeepers, our armed forces who are dedicated in the service of our motherland. Army, Navy, Air Force, Coast Guard, Police and Fire Brigade personnel. These men in uniform are the true bravehearts who sacrifice their own life in defense of our nation. Ample Mission, through their unique award show, Award Zindagi Ke, had taken the noble initiative on behalf of the people of India in honoring these heroes of real life. A true patriotic person, Dr. Anil Kashi Murarka has dedicated his life towards nation building, human innovative war and developmental social initiative for people of all caste and creed. Like the previous year, this year Dr. Anil Kashi Murarka along with his team Ample Mission have done a grand and successful event worth the effort of Prime Minister Sri Narendra Modi's brother Sri Sri Prahlad Modi graced the function as chief guest. Sri Prahlad Modi immensely praised Dr. Anil Kashi Murarka for his efforts in honoring the martyrs' families and stressed the need for national unity and integration as an important factor for safety of our country. He reiterated that the government of India should increase the salary structure of the armed forces personnel and it should be at par with member of parliament. Underprivileged students from various schools of Malad Malwani presented some spellbinding dance performance at the event and also did a fashion show displayed their creativity outfits on best out of fest theme. Award Zindagi Ke honored 15 martyrs, living heroes' families. These brave hearts came from across from different corners of the country to receive the award. This is definitely an unique program. It was held at famous Bombay Stock Exchange Auditorium, Mumbai, attended by well-known film and TV actors and corporate big wigs and senior officers from the different armed forces. आज स्टॉक एक्सचेंज के जगह में अनिल जी की राहबरी तहत जो देश की यूनिफॉर्म सेवाएं हैं उस यूनिफॉर्म सेवाओं के कुछ हीरों को चुनकर उसमें से कुछ शहीद हुए हैं कुछ मौजूद हैं उन लोगों को देश की जनता के सामने उनकी यादें रखने का एक प्रयास इंपल मिशन की ओर से हुआ ये प्रयास जो आज की सरकारों को करना चाहिए वो काम डॉक्टर अनिल जी मुरारका ने किया है और मैं मानता हूं कि मुंबई की नगरी हिंदुस्तान की आर्थिक नगरी कहा जाती है वहां पर भी ऐसे संत अनिल जी जैसे जो लोगों की दुख और दरिद्र की चिंता करने वाले बैठे हैं Afternoon to all my media friends. The fact is, it's not about what Ample Mission has done. एक thought था हमारे दिमाग में जहन में कहीं पे कि भाई हमें कुछ उन वीरों के लिए कुछ करना चाहिए जो आज देश के लिए मर मिटने को तैयार हैं. I am really grateful, indebted to the Almighty and my parents at large, my family for sure, who have really allowed me to take all these steps forward. आप ये यकीन माने
आज एक अवार्ड शो आप करते हो, इट्स नॉट जस्ट एन अवार्ड शो, आज उसको कंप्लीट करने में काफ़ी मेहनत लगती है. इट टेक्स मंथ्स टुगेदर टू रियली गैदर सच पीपल, ब्रिंग देम ऑन अ कॉमन प्लेटफॉर्म, बिकॉज इट्स नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू वन स्टेट. आवर इनिशिएटिव्स आर पैन इंडिया एंड वी रियली लुक एट इट इन अ वेरी ब्रॉडर स्पेक्ट्रम. It's not about getting publicity out of it. Absolutely not at all. It's recognizing these brave hearts of the Indian soil, जिन्हें हम भूल चुके हैं, वो आज गुमशुदा हैं, उन्हें वापस लाइव करना और आवाम तक पहुंचाना कि भाई हम वो चेहरे हैं जिन्हें इन वीरों को 365 दिन याद करना चाहिए. We cannot be restricted to just one day. आज आप और मैं जो आज आराम की जिंदगी बसर कर रहे हैं वो इन वीरों की वजह से. इंडेप्टेड टू द कोर टू द यंग टीम ऑफ एम्बल मिशन, जो इतनी डेडिकेटेड है, शिद्दत से काम करती है. एंड आई एम रियली टेलिंग यू, आज जो आप फनकार भी आप यहाँ आए, कमी है तो सरकार को एक सोचना चाहिए, लेकिन किसी को कुछ नहीं मिल रहा है, ये भी तो देखा जा रहा है. नहीं, ऐसा ऐसा होता ही नहीं. जब वो शहीद होता है, रिटायर्ड होता है, तो सरकार की ओर से ये मुआवजा मिलता है. ये पाबंदी है कानून में, हमारे बंधारण में. इसीलिए कोई ऐसा कहे चाहे बीजेपी की सरकार हो चाहे कांग्रेस, ये तो हमारे बंधारण में जो लिखा है वो तो मिलता ही है, संविधान में. इसके लिए आप ये सोचो मत. मैं ऐसा कहना चाहूंगा, हम मेरे मेरे दादाजी दुनिया में नहीं है, मैंने काफ़ी कुछ उनसे सीखा, उसके बाद पापा से आज सीख रहा हूँ, मम्मी सीख रहा हूँ. एक जुनून है कि अगर कुछ हम देश के काम आ सकें तो हम कुछ आगे बढ़ते हैं. लेट्स नॉट वेट फॉर एनी बडी, लेट्स डू समथिंग व्हाट एवर बेस्ट वी कैन डू इन आवर कैपेसिटी. दैट्स व्हाट वी हैव बीन मेड टू अंडरस्टैंड एंड दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग टू एग्जीक्यूट. एक प्रथा चली हुई है कि जब आप आज सब सिंगापुर गए, आप यूके गए, कहीं भी गए, जब आप कोई फौजी को देखते हो, कोई पुलिस अफसर को देखते हो, तो आप एक अपलोड करते हो उनको. वो हिंदुस्तान में क्यों नहीं है? वो हमारा कर्तव्य है कि हम जब भी कोई ऐसे आर्म फोर्सेज के सरकार सिपाही को देखते हैं, हम उन्हें एक्नोलेज करें. इट्स अ सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन टू देम कि यस, दे आर बीइंग रिकॉग्नाइज्ड, दे आर बीइंग रिस्पेक्टेड. थैंक यू करो यार. देखिए, अवार्ड जिंदगी के जो है वो अपने आप में ऐसा अवार्ड है जो अपने आप में एक संदेश देता है. हमारे देश की जो एक्सटर्नल सिक्योरिटी है वो हर वक्त उसकी सुरक्षा करने के लिए हमारे आर्म फोर्सेस जो है वो तैयार रहते हैं. और वो लोग जो अपने जो शहीद हो जाते हैं हमारे देश के लिए, हमारी रक्षा करने के लिए, अवार्ड जिंदगी के लिए उन लोगों के लिए, उनके परिवारों के लोगों के लिए है. और मेरा मानना है कि ये अवार्ड भी उनकी जो उन्होंने शहादत दी है उसके सामने बहुत छोटा होता है, लेकिन उनको एक सम्मान देने का तरीका है. मेरा मानना ये है कि सरकार की तरफ से उनको मॉनेटरी हेल्प होनी चाहिए, उनके नाम पर कोई शहीद स्मारक बनना चाहिए, उनके नाम पर कोई स्कूल इंस्टीट्यूशन, इस तरह से और भी कार्य होने चाहिए. सिर्फ एक अवार्ड दे के हम खुश हो जाते हैं, क्योंकि अपनी जान देना जो है, जान देना मतलब अपनी ज़िंदगी देना देश के लिए, अपने समाज के लिए बहुत बड़ी बात है. और मैं सलाम करता हूं उनकी शहादत को. और इस तरह के अवार्ड दे के हम सिर्फ ये कर सकते हैं कि उन्हें, उनके परिवार के जो अन्य लोग हैं उन्हें प्रोत्साहित कर सकते हैं कि भाई हमारी आगे आने वाली जनरेशन जो है उसमें भी ऐसे जवान पैदा हों जो देश की रक्षा के लिए, समाज की रक्षा के लिए हमें शत तत्पर रहे. जैसे कि गवर्नमेंट अभी नाम चेंज करी स्टेट्स का, कहीं जो स्टेट्स का नाम चेंज करें वो सोल्जर्स के नाम पे रखी जाए, आपको लगता है कि ये बेस्ट हो, बेस्ट ऑप्शन होगा? ये तो मैंने बहुत पहले भी कहा था कि जो सड़कों के नाम बहुत पुराने राजाओं के नाम पे हैं उन्हें बदल देना चाहिए. आज के जो हमारे शहीद हैं देश में उनके नाम पे होना चाहिए. शहरों के जो नाम है उन शहीदों के नाम पे होना चाहिए. स्कूल्स के नाम हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं और बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं, उनके नाम जो है अगर शहीदों के नाम पे रखे जाएंगे तो उनके लिए एक बहुत बड़ा मुझे लगता है योगदान होगा. और ये होना भी चाहिए देश में, और ये हम सब का कर्तव्य है कि हम इसके लिए काम करें.
और हमेशा उन्हें याद करते रहें। हमारी उंगली में अगर सुई लगती है तो कितना दर्द होता है, लेकिन जान देना देश के लिए, समाज के लिए, मैं कहता हूँ सलाम है उनकी शहादत को, और आने वाली जनरेशन को भी ये एक प्रोत्साहन होता है इसके माध्यम से। तो मुझे लगता है कि इन जवानों को चाहे हम अवार्ड जिंदगी के माध्यम से याद करें या किसी भी माध्यम से याद करें, हमेशा याद रखना चाहिए कि उन्होंने अपने लिए, हमारी सुरक्षा के लिए, देश की सुरक्षा के लिए, समाज की सुरक्षा के लिए अपनी जान दी है। ये बहुत बड़ा काम है। नहीं देखिए, ऐसा है कि जो परफॉर्मेंसेज होती हैं वो कला के माध्यम से जुड़ी होती हैं, वो हम उन्हें याद करते हैं किसी भी माध्यम से, चाहे अपनी कला के माध्यम से या अपनी स्पीच के माध्यम से या अपनी एक सोच जो है उसके माध्यम से हम उन्हें याद करते हैं। उन्हें याद करना ही काफी नहीं है, मेरा मानना है कि हमें एक कदम और आगे जाना चाहिए और उन्हें किसी ना किसी तरह से, मैं कई बार टीवी पे कई प्रोग्राम्स देखता हूँ जहाँ पे ये कहा जाता है कि सरकार ने वादे किए थे उन्हें मॉनेटरी मदद देने के लिए या उनके परिवार में किसी को जॉब देने के लिए, वो पूरी नहीं हुई है। ये बड़े शर्म की बात है हम सब के लिए, ये काम फौरन कर देना चाहिए सरकार को। और जो मॉनेटरी हेल्प है, मैंने पिछली बार भी कहा था, इसी मंच पे कहा था कि वो जो है उसे बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि जिंदगी की कीमत 8 लाख, 10 लाख, 15 लाख, 1 करोड़ नहीं हो सकती। मेरा मानना है आज भी कि कम से कम 5 करोड़ जो है मिनिमम एक जवान की परिवार को देना चाहिए, अगर वो अपनी जिंदगी इस देश के लिए, समाज के लिए देता है। सर, आप क्या नीचे सर? देखिए, अनिल जी का एक तीसरा साल है कि वो इस कार्यक्रम को कर रहे हैं, और मुझे लगता है इस तरह के कार्यक्रम और भी देश में होने चाहिए, और ये बड़े खूबसूरत, ये मैं कहूँगा एक बहादुरी का स्टेप है कि हम ऐसे जवानों को, हमारे फोर्सेस के, फायर ब्रिगेड के जो जवान अपनी जान देते हैं अपने देश और समाज की सेवा करने के लिए, उन्हें याद करने का एक माध्यम है। लेकिन इसके साथ साथ सरकार के भी बहुत सारे कर्तव्य हैं, और हमें इन अवार्ड के माध्यम से सरकार को ये याद दिलाते हैं कि वो जो है इन्हें भूले नहीं, इनकी शहादत को भूले नहीं, समाज इनकी शहादत को भूले नहीं, वो याद रखे, और इनके लिए हम जो भी कुछ कर सकें वो जब भी हमें मौका मिले हमें करना चाहिए। गजन, ये लास्ट क्वेश्चन एक्चुअली, जैसे हम सरकार की भी तो बात करते हैं, लेकिन हमारा एज अ सिविलियन, एज अ सिटीजन है, हमारा फर्ज बनता है कि जब इनको हम देखें, शायद इस तरह का हमने एक वीडियो भी देखा था कि एटलीस्ट वो मिले, उनको एक स्माइल दे, हाय हेलो हाउ आर यू, यू नो, एक या एक एयरपोर्ट पे मैंने एक वीडियो देखा था, सल्यूट कीजिए, एक उनको एक मोटिवेशन मिलता है, तो वो हमारे तरफ से लगता है कि आपको इस तरह से कुछ होना चाहिए। माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये मुहिम शुरू की थी कि जब भी आप किसी सिपाही को देखें तो उसकी हिम्मत, साहस और उसे प्रोत्साहित करने के लिए हम कम से कम खड़े होकर उन्हें सैल्यूट करें, उनके लिए क्लैप करें, क्योंकि वो जो काम कर रहे हैं इस देश में कोई और नहीं कर रहा है। सब अपने मतलब के लिए काम करते हैं, लेकिन ये वो लोग है, ये वो समाज है, ये वो वर्ग है जो देश के लोगों के लिए काम करता है। इनकी वजह से हम और हमारा परिवार जो है चैन की नींद सोता है। ये कहना बहुत आसान है, लेकिन जिस वक्त कारगिल का युद्ध हुआ था, उस वक्त मैंने कई अखबारों में, एडिटोरियल्स में पढ़ा था कि किस तरह से ये लोग जो है, अलग अलग इनके किस्से अखबारों के माध्यम से हम लोगों तक पहुंचते थे, और हमें मालूम पड़ता था कि कितनी बड़ी ताकत है इन लोगों के अंदर, कितनी हिम्मत है। मेरा एक सीरियल था अजनबी, मैंने 4 साल तक बॉर्डर पे शूट किया था, इनकी जिंदगी को बहुत करीब से देखा था, और उस वक्त मुझे मालूम पड़ा था कि ये किस तरह की जिंदगी जीते हैं, और उसके बाद शिकायत नहीं करते, अपने परिवार को छोड़ के जाना, इतने समय तक बाहर रहना और फिर कोई शिकायत न करना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। हम सब भारतीय होने के नाते हम इन्हें सैल्यूट करते हैं कि इनकी बदौलत जो है हम और आप और हमारा परिवार जो है सुरक्षित महसूस करता है। इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल थॉट, और अनिल जी जो करते हैं हमेशा हर चीज हटके करते हैं, और ये अवार्ड उन लोगों के लिए जिन्होंने हमारे वतन के लिए अपनी जिंदगी को गंवा दिया है, एंड बहुत करेज लगता है। हम लोग अपनी इतनी, आज अगर हम पीसफुल सोते अपने घर में तो हम उन जवानों के लिए जो हमारे लिए खड़े हैं सरहद पे और हमारे लिए हमको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो आई थिंक ये अवार्ड उनको डेडिकेट करता है। और मैं उन सभी फैमिलीज को ये हार्दिक यू नो हार्दिक thank you for the support that you know the support and stand
next to us, let us try and cover country. अभी पता नहीं क्या परफॉर्मेंस हो रहे हैं, नो आइडिया, बट डेफिनेटली क्या कहते हैं क्या मिलो जी जी, सो डेफिनेटली देख के बता पाऊंगा मैं क्या होने वाले, बट डेफिनेटली इंटरटेनमेंट बहुत जरूरी है और इसलिए आज सुबह सुबह उठ के वेरी लेट राइजर और मैं मेरा बहुत बड़ा इवेंट आने वाला है 19 दिसंबर को, मैं सब कुछ छोड़ के इसके को सपोर्ट करने आया हूँ, सो दैट आई एम अ ट्रू सिटीजन ऑफ माय कंट्री दैट वी सपोर्ट सच पीपल। जो भी केस पुलिस के अंदर है एंड आई थिंक सो हम जिसके लिए हम यहाँ पे एकत्रित हुए हम उस मुद्दे पे बात करें, जो स्टेटमेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में दे दिए आते हमको मुद्दे से नहीं करके हमको जिसके लिए आए उसके लिए बात करनी चाहिए। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच। थैंक यू। नाम बताइए और दिन उसके बाद आज। मेरा नाम रिजवान सिकंदर है, आज हम इस बहुत ही खास अवसर पर आए हैं, इट्स अ बेसिकली अवार्ड फंक्शन जो कि एम्पल अवार्ड जिंदगी के हैं जी, इनका तीसरा साल है और इट्स माय ऑनर टू बी हियर। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है अनिल सर का, जो कि जितने भी आर्म फोर्स हैं, चाहे वो फायरमैन हैं, चाहे वो पुलिसमैन हैं, चाहे वो नेवी है, चाहे वो मिलिट्री से, चाहे वो आर्मी से, सभी जगह से जो है इन लोगों ने हमें सुरक्षित रखने के लिए बहुत कुछ किया है, तो ये एक छोटी सी ट्रीट इनकी तरफ से उनको बतानी चाहिए और ये मेरा मेरे लिए बहुत गर्व की बात है कि मैं जो है इसका हिस्सा बन चुका हूँ। आई एम रियली हैप्पी एंड आई एम रियली थ्रिल्ड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस एंड लुकिंग फॉर दियर। थैंक यू सर, बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया अवार्ड जिंदगी के लिए, आर्मी को डेडिकेट किया एम्पल मिशन ने, क्या कहना चाहिए उसको लेकर? बहुत अच्छी बात है, मुझे जो पता चला कि इस अवार्ड के बारे में मैंने इमीडिएटली कहा कि मुझे खुशी इस बात की है कि आर्मी पुलिस जितने भी हमारे पर्सनल्स हैं जो देश के लिए एकदम आगे खड़े रहते हैं उनकी जिंदगी के बारे में सिविलियंस को पता चले ये बहुत ज़रूरी था और ये ड्यू भी था। पिछले कई सालों से ये चीज़ शुरू आ गई है, ठीक है, हम सब काम करते हैं, अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं, मैं प्राइवेट काम करता हूँ तो मेरी भी एक जिम्मेदारी है, लेकिन मेरी उतनी जिम्मेदारी नहीं हो जाती जितनी एक फौजी जवान की, पुलिस वाले की या BSF के जवान होने की। मुझे मैं इन पर्सनल्स को बहुत इज्जत करता हूँ और ये अवार्ड जो उनको देने वाली बात है ये मुझे लगता है कि सोसाइटी बहुत ही अच्छा काम कर रही है और इनकी बलिदान की बातें कहानियाँ लोगों के सामने आनी चाहिए, आज की जनरेशन को पता चलनी चाहिए कि किस तरह चीजें हैं, क्योंकि सिर्फ बलिदान नहीं है और भी बहुत कमाल के काम करते हैं, स्पोर्ट्समैन बनते हैं, बड़े बड़े अहदे मिलते हैं, अच्छी जिंदगी मिलती है, लेकिन उसमें एक ये भी होता है कि कभी कभी जब बलिदान का मौका आता है तो ये पीछे नहीं आता, इस किस्म का डिसिप्लिन इनके अंदर है, तो इनकी बातें लोगों तक पहुँचनी चाहिए, सिविलियंस तक पहुँचनी चाहिए, इसलिए मैं पूरे जो लोग इस अवार्ड के साथ जुड़े हुए हैं उन सबको भी बहुत बहुत मुबारक और मेरा सल्यूट उन तमाम फैमिलीज को उनके फंक्शन अटेंड किए हैं, मैं हमेशा मुझे बहुत खुशी होती है इस तरह के फंक्शन में आके, क्योंकि मुझे लगता है जैसे भी हमारी ड्यूटी है कि जैसे मैंने कहा कि उनकी अचीवमेंट जो है, उनके बलिदान जो है